नहीं, देखो अगर आप ये वाला बटन दबाएंगे तो देखो ये वाला फेस इससे लॉक हो चुका है, देखो। और अगर आप ये वाला बटन दबाएंगे तो देखो ये वाला फेस स्ट्रेट के लिए है। मतलब अगर आपको स्ट्रेट बाल करने हैं तो आपके बाल इसके अंदर दबने चाहिए। अगर आपको बाल कर्व करने हैं तो ये बटन दबाएं, उसके बाद आप यूँ करेंगे तो देखो थोड़ा ये तिरछा आ गया। तो दो फेस हैं इसके अंदर, एक फेस है प्लेन वाला और एक फेस है कर्व वाला। तो ये बटन से चेंज हो रहा है, बाकी दबाने में अच्छी है, मुझे तो मशीन अच्छी लग रही है और बिजली से चलती है तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो यार इसको मैं चला के दिखाऊंगा, तुम टेंशन मत लो, अगली वीडियो में चला के दिखाएंगे इसको प्रॉपर वे में। तो बस यार आज के लिए इतना ही।